देखिए, इसमें जो भी राज्य शासन के द्वारा निर्देश किए गए हैं तो उसके अनुरूप हम लोग यहाँ कार्रवाई कर रहे हैं। जिला अस्पताल में भी जो आइसोलेशन वार्ड का ये था तो उसको अभी उसी को देखने आया था। इसे कल तक हमारा तैयार हो जाएगा। और अलग से जो शुरुआत में जो इस तरह के सिम्टम जो रहते जो ऑब्जर्वेशन में रखे जाने, तो उसका जीएनएम जो इनका हॉस्टल है उसको इन्होंने चुना है। उसमें भी सफाई चल रही है, उसकी भी तैयारी कर रहे हैं हम लोग। और ऐसी कोई भी नौबत आएगी तो हम लोग उसके लिए हमारी प्रिपेयर्डनेस रहेगी। और कोई सस्पेक्टेड ऐसा होता है तो फिर रीवा मेडिकल कॉलेज जो भेजा जाना तो ऐसा हम लोग करेंगे। सर, केंद्र सरकार से जो एडवाइजरी जारी हुई है उसके अनुसार क्या पूरी व्यवस्था अपने यहाँ से कंप्लीट है? देखिए, हम अभी प्रोसेस हम कर रहे हैं और इसमें CMHO बेहतर बताएंगे। और जो प्रारंभिक जो हमारी उस तैयारी के लिए ज़रूरतें हैं वो सभी हम लोग इंश्योर करेंगे कि वो हमारा हो। सर, ओले और काफ़ी मतलब किसानों की फसलें जो तबाह हुई, आप आज दौरे भी गए थे, कितना का नुकसान हुआ और क्या भरपाई की? देखिए, ओले में तो मैं आज करीब 3 तहसील के 6 गांव में गया था। और कुछ जैसे मझोली के जो गांव हैं उसमें बहुत ज़्यादा लोगों को परेशानी हुई है। और न केवल ओला बल्कि अंधर के कारण भी वहाँ बहुत परेशानी है। घरों को नुकसान है। वृक्ष करीब 40-50 पौधे जो उनके टूटे होंगे, प्लस फसलें बर्बाद हुई हैं। बाकी जगह भी तो हमारा विस्तृत सर्वेक्षण के लिए हमने उनको बता दिया है। और हर प्रत्येक खेत का, प्रत्येक घर का और जो भी नुकसानी हुई है उसका सर्वेक्षण करा करके जो हमारा राजस्व पुस्तक परिपत्र में जो शासन द्वारा निर्धारित जो मदद की है वो हम लोग करेंगे। सर, जिला मुख्यालय में काफ़ी प्रभावित हुआ है। कल के ओले का प्रभाव जिला मुख्यालय में कल रात्रि में 11 बजे के लगभग यहाँ भी काफ़ी बारिश हुई। वही देवघटा, फिर मोहनिया, ये सब जगह, पटपरा, इन सारे जगह पे हुए थे। हम लोग भी गए थे। तो वो जहाँ जिनका भी जो नुकसान है और जितनी भी मदद उनकी बनती है वो हम लोग करेंगे। और पूरी शिद्दत से हम पूरा राजस्व विभाग इसमें लगेगा और हमारा निजी भी इस पे दखल रहेगा कि हम लोगों को मदद करें। नहीं, देश ये हो रहा है कि मतलब 10-20% ज़्यादा आकलन न किया जाए, ऐसा कोई निर्देश नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है। बल्कि कभी भी ये नहीं रहता है कि चूँकि 10 या 20% कोई इस तरह का सीधा पैमाना नहीं होता है कि आप नज़र से देखेंगे। से कई जगह जैसे खपरेल घरों में नुकसान है तो चूँकि पूरा कपर बदल के फिर दोबारा उनको करना पड़ता है। ये चीज़ें उनको बताई गई है कि ज़बरदस्ती इस तरह से ना कुछ किया जाए कि लोग परेशान हो और लोगों को अविश्वास हो। तो कोरोना वायरस से बचने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों के लिए क्या सजेशन रहेगा कि कैसे जानकारी मिलेगी कोरोना वायरस से कैसे बचा जा सकता है? इससे जागरूकता के लिए क्या अभियान चलाया जाएगा? इसके लिए हमने जो हमारे क्षेत्रीय कार्यकर्ता हैं सबको बता दिया है। कोई यदि ट्रेवलर्स बाहर से आता है उसको हमको सूची देंगे। और उन लोगों को हमने जीएनएम हॉस्टल में जो है 1 से 25 बेड की तैयारी करके रखी है। और वहाँ पर हमको एसिम्प्टोमेटिक जिनमें लक्षण नहीं है 10 दिन तक हम उनका बाँच करेंगे। यदि उनमें कोई सिम्टम्स आता है तो देन हम यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में करेंगे। और जब यदि सैंपल में पॉजिटिव आ जाएगा तो उसको हम रेफर कर देंगे मेडिकल कॉलेज को। तो पूरा ट्रीटमेंट मेडिकल कॉलेज में होगा। इतनी सुविधा क्या मुहैया है सर कि वहाँ पे चेकअप हो सकेगा? नहीं, चेकअप तो हमारे सैंपलिंग जो है ये केवल जबलपुर और भोपाल में होगी और वहाँ से हमको रिजल्ट मिलेगा। जैसे पॉजिटिव केस को मेडिकल कॉलेज रेफर करेंगे, पूरा ट्रीटमेंट मेडिकल कॉलेज में होगा। यहाँ केवल हम एक और सिम्टोमेटिक इसमें ये भी अपने यहाँ जो टाइगर रिजर्व भी है, ये फॉरेनर्स आते हैं या कोई इस तरह का आता है जो विदेश से लौटे हैं तो ये जानकारी आम लोगों को भी रहना चाहिए। अगर इस तरह का कुछ आता है तो वो ज़रूर संपर्क करें, ज़रूर बताएंगे। तो स्वास्थ्य विभाग और हम लोगों की पूरी कोशिश रहेगी कि हम उन तक पहुँचें और ये इंश्योर करें कि हम उनको अटेंड कर पाएँ, देखें कि वो उनसे कोई पीड़ित नहीं हो, संक्रमित नहीं हो। सर, जिलावासियों के लिए कोई संदेश है जिलावासियों के लिए कि कोई संदेश की कैसे मतलब बचाव करें? देखिए, संदेश तो यही है कि हम सभी और अलग से सोशल मीडिया पे और राज्य शासन का भी और अलग से भी आ रहे हैं बहुत सारे जागरूकता की। तो एहतियात, प्रिवेंशन ही सबसे अच्छा है कि जिससे हम बच सकते हैं। और कम से कम अनावश्यक चीज़ें जो से बाहर जाने का है, गैदरिंग में पहुंचने का है, ये चीज़ें अवॉइड करनी है। और एडवाइजरी इसके संबंध में जारी भी हुए हैं कि लोग नहीं जाए। लोग ऐसे जगहों पर जहाँ कहीं बाहर से आने वाले लोग रहते हैं जो आप सोच नहीं सकते कि कौन कहाँ से आ रहा है और कौन किस स्थिति में है। तो हमको उसको अधिकतम अवॉइड करना है। और कहीं इस तरह की खबर मिलती है तो हमसे शेयर करनी है, जिला प्रशासन से, स्वास्थ्य महकमा से, तो हम लोग बिल्कुल उसमें करवाएंगे।
श्री कृष्णा ब्रदर्स एंड सेल सर्विस, वाटर प्यूरिफाई, वाटर प्लांट, वाटर कूलर, वाटर डिस्पेंसर, मिनरल वाटर 20 लीटर, एयर कंडीशनर, टाटा वोल्टास, गीजर एवं सभी प्रकार के इलेक्ट्रिक व इलेक्ट्रॉनिक सामान उपलब्ध है। पता है पुरानी मार्केट, सिंगरौली, जिला सिंगरौली, मध्य प्रदेश। कॉन्टैक्ट नंबर 9179603939, 8109426288। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, जिससे नई अपडेट आपको समय समय पर मिल सके। चलते चलते एक चीज बोलना चाहेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन जरूर दबाएं, जिससे नई अपडेट आपको समय समय पर मिल सके। साथ ही गूगल प्ले स्टोर में जाकर पोल पोस्ट का एप्लीकेशन डाउनलोड करें, जिससे नई अपडेट आपको तुरंत मिले। साथ ही आपको एक खुशखबरी देना चाहेंगे कि हमारा जो है FM रेडियो जल्द चालू होने जा रहा है। धन्यवाद।